डाल सकते हो। गुड़ ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्रेंड्स, एक पतीली लेंगे, उसमें एक गिलास पानी डालेंगे, गैस ऑन करेंगे, 4 लौंग डालेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार 5 काली मिर्च के पाउडर बना के डाला है, 3 तुलसी के पत्ते, एक अदरक का टुकड़ा, ये घरेलू नुस्खा है, सर्दी जुकाम सिर दर्द के लिए लाभकारी। सर्दियों में या बारिश के मौसम में पीने से लाभ मिलेगा। पानी उबलने देंगे। फिर 1 चम्मच गुड़ डालेंगे। हमने देसी गुड़ लिया है, आपको जो पसंद है वो गुड़ ले सकते हैं। शक्कर भी डालना है तो डाल सकते हो। गुड़ ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक चम्मच गुड़ डाला है।